इस क्वेश्चन में दिया हुआ है 3 संख्याएँ हैं, उनका अनुपात दिया हुआ है 1:3:5 और उनका योग दिया हुआ है सभी का 10,800। तो 3 संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या क्या होगी ये फाइंड करना है। तीनों का एडिशन दिया हुआ है 10,800 और संख्याओं को कितने भाग में बाँटा गया है? 1 को 1 भाग में, 1 को 3 में, 1 को 5 में। टोटल भाग किया गया है 5, 3, 8, 1, 9। तो इस अनुपात में सबसे बड़ी संख्या 5 है। तो ये 5 भाग होगा कितने में से? 9 में से। और टोटल कितना था? 10,800। तो इसे सॉल्व करेंगे, ये 9 से ये कटेगा तो ये आ जाएगा 12 नियम 108, 12 और 2 जीरो और ये हो जाएगा 12 पंचे 60, 6,000। तो इसका आंसर आ जाएगा 6,000।